दोस्तों नमस्कार। यदि आपको इस सर्दी में खांसी बार बार हो रही है या 2 हफ्ते से ज्यादा चली आ रही है तो समझिए कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है जिस पे ध्यान देने की जरूरत है। हो सकता है इम्यूनिटी कम हो रही हो आपकी, हो सकता है सराउंडिंग के प्रति आपकी अलर्टनेस कम हो गई हो, या कुछ विटामिन की कमी हो गई हो, या और भी दूसरे कारण हो सकते हैं। यदि ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं हूं दोस्तों डॉक्टर MP चौरसिया। ये एक साइंटिफिक चैनल है, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें। ये हमारा एक एजुकेशनल इनिशिएटिव है ताकि लोगों को साइंटिफिक फैक्ट्स पता चले और जानकारियां मिलती रहें। दोस्तों ठंड में आमतौर पे जो जुकाम या बुखार होता है, खांसी होती है, वो 2 से 3 दिन के लिए होते हैं। बट यदि बार बार हो रहा है तो हमें ध्यान देने की जरूरत है। हो सकता है ये इस समय जो आमतौर पे इन्फेक्शन होता है वो होता है कोविड-19 का रिस्क है। नंबर 2 फ्लू हो सकता है। नंबर 3 कॉमन कोल्ड हो सकता है, या नंबर 4 स्ट्रेप्टोकोकल थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है। ये एक तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। दोस्तों सब में सिम्टम जो हैं वो लगभग बराबर बराबर हैं, आप उसे समझ सकते हैं। बुखार होता है, थोड़ी बहुत ठंड लग सकती है, गले में खराश होता है, खांसी, जुकाम, बदन दर्द, थकान और छींक आना या नाक बहना। इनके कारण क्या क्या है? इनके कारण है नंबर 1 इम्यूनिटी कम होना, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होना। इसके लिए बहुत ध्यान देने की जरूरत है। आप ये समझ लें कि यदि आप कंफर्टेबल हैं तो आपकी इम्यूनिटी ठीक है, यदि आप कंफर्टेबल नहीं हैं देन आपकी इम्यूनिटी की क्षमता जो है कम हो रही है। तो इसलिए ध्यान देने की जरूरत है इम्यूनिटी को बरकरार रखने के लिए कि न्यूट्रिशन अपना ठीक रखें, न्यूट्रिशियस डाइट लें जिसमें विटामिन हो, मिनरल्स हो ढेर सारे और प्रोटीन हो। ये इनसे आपका इम्यूनिटी बिल्कुल सही रहेगा। दूसरा है एडिक्वेट स्लीप रखें। आपका स्लीप जो है कम से कम नींद 7 से 8 घंटे की होनी चाहिए, तो इस पर ध्यान रखें। तीसरा है रेगुलर एक्सरसाइज, यानी आधे घंटे की एक्सरसाइज कम से कम डेली। आप जब भी एक्सरसाइज करेंगे देखेंगे आपका बदन गर्म हो जाता है और उसके बाद आपकी इम्यूनिटी जो है ना बहुत अच्छी काम करती है। और चौथा है रिड्यूस योर स्ट्रेस। स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, आप बिना स्ट्रेस लिए भी बहुत चीजों को अवॉइड कर सकते हैं आप, और इस अपना स्ट्रेस कम रखिए। स्ट्रेस ज्यादा रहेगा तो आपकी इम्यूनिटी कम काम करेगी। तो पहला तो ये सारी चीजें जो है न्यूट्रिशन, एडिक्वेट स्लीप, रेगुलर एक्सरसाइज एंड नो स्ट्रेस, इस पे ध्यान रखें तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा काम करेगा। दूसरा है यू शुड बी अलर्ट टू योर सराउंडिंग, क्योंकि कारण क्या है इन्फेक्शन स्प्रेड होने के? इन्फेक्शन स्प्रेड होने के 4 ही रास्ते हैं। एक तो एयरबोर्न रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स होते हैं, यानी किसी ने खांसा या छींका तो उससे जो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं वो दिखते नहीं है लेकिन ड्रॉपलेट्स होते हैं, तो उसके टच में आना। किसी ने खांसी की या छींका और आप उसी समय उसके बगल से गुजर रहे हैं या आप वहीं पे प्रेजेंट हैं और उनकी तरफ देख रहे हैं, तो ये इन्फेक्शन होने का खतरा है। दूसरा होता है इन्फेक्शन होने का रास्ता जो है वो बाय टचिंग अ कंटामिनेटेड सरफेस। मान लीजिए मेरा मोबाइल रखा हुआ है और हमारे दोस्त वहां पर बैठे हुए हैं, जोर से उन्होंने खांसा छींका, उनको खांसी छींकने की चल रही है अभी 2-3 दिन से दिक्कत। मैंने मोबाइल उठाया, मोबाइल के सरफेस पर आ चुका है और मैं उसको टच करने के बाद किसी वजह से मैं अपना हाथ नाक पे या मुंह पे ले जा रहा हूं, तो ये इन्फेक्शन उस रास्ते से आ सकता है। इसी तरह कोई भी सरफेस के थ्रू आ सकता है, चाहे तौलिया हो या दरवाजे का खोलने और बंद करने की जो नॉब होती है उसके थ्रू आ सकता हो, ये रास्ते हो सकते हैं। तीसरा होता है सलाइवा के थ्रू आना, बाय किसिंग और बाय शेयरिंग ग्लासेज, जो हमारे घर में आमतौर पर होता है। हम बच्चों के साथ रहते हैं, हमारे घर में और भी सदस्य हैं, तो इसके थ्रू फैलता है। चौथा होता है स्किन टू स्किन कांटेक्ट, जैसे हैंडशेक करना या हगिंग करना। तो हमारे दोस्तों या जिनसे भी हम परिवारजनों से या तो अपने किसी भी लोगों से किन्हीं के साथ हैंडशेक कर रहे हैं तो, और उन्हें ये खांसी जुकाम है, आम ये होता ही है कि जब खांसी जुकाम हो तो नाक पे हाथ जाता है, उनके हाथ में इन्फेक्शन होती है और उनके थ्रू हमारे हाथ तक आ जाता है और फिर हम अपने नाक और मुंह को टच कर सकते हैं। तो इसलिए हैंड हाइजीन जरूरी है कि आप जब भी बाहर से आए तो एक बार हाथ धोएं, हैंडशेक करें, कुछ भी करें, आप ये ध्यान रखें कम से कम कि नाक और मुंह मैं तभी टच करूंगा जबकि उससे पहले हमने अपना हाथ अच्छी तरह साबुन से धो लिया है। तो ये तो रास्ते इन्फेक्शन के। तो इसलिए यू हैव टू बी अलर्ट टू योर सराउंडिंग्स।
तो आप ध्यान रखें, आपको अवॉइड करना है क्राउडेड एरिया। दूसरा, यू हैव टू यूज मास्क। यदि खांसी इस मौसम में किसी को बार बार खांसी हो रही है तो ही मस्ट यूज मास्क क्योंकि बार बार इन्फेक्शन हो रहा है, हो सकता है ये कारण। तीसरा, आप जब भी रहें लोगों के पास तो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, चाहे वो कोविड हो या ना हो, उससे कोई लेना देना नहीं है। खांसी के जो वायरस हैं उससे बचने के लिए ये सबसे अच्छा रास्ता है कि यू शुड मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग और मेंटेन योर हैंड हाइजीन। अब तीसरा आते हैं इम्यूनिटी और अलर्टनेस टू सराउंडिंग के बाद विटामिन की कमी। उसमें जो इस समय मोस्ट कॉमन होते हैं वो विटामिन डी की कमी हो जाती है। क्यों? क्योंकि ना तो सनलाइट मिल पाता है एडिक्वेट, ना सनसाइन होता है, ना वार्मथ होता है। आपको विटामिन डी नहीं मिल पाता तो विटामिन डी, यदि बार बार खांसी हो रही है तो विटामिन डी चेक कराएं लेवल और उस पर ध्यान रखें, उसकी पूर्ति करें। उसके लिए कैप्सूल्स और सैशे आते हैं तो वो लिया जा सकता है। और चौथा है अपने बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करना, यानी आप लेयरिंग अप करें, स्वेटर, जैकेट, थर्मल इसका यूज करें। नॉट ओनली फॉर कंफर्ट, मस्ट स्टे वार्म ऑल द टाइम्स। यू मस्ट स्टे वार्म ऑल द टाइम्स। आप घर में हैं, मॉर्निंग में उठे हैं, फटाफट दरवाजा खोलते हैं, ठंड होती है, एक्सपोजर हो जाता है। जरूरत है तो खोलिए, अदरवाइज दरवाजे बंद रखिए। बी इन लेयर, थर्मल, स्वेटर, जैकेट्स जरूर पहने, टेम्परेचर के मुताबिक जैकेट्स आते हैं वो उसका यूज करें। और क्लॉथिंग और लेयरिंग जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ यू डोंट लेयर योर बॉडी, यू आर पुटिंग योर इम्यून सिस्टम एट रिस्क। ये जान लीजिए, कोल्ड टेम्परेचर में आपका इम्यून सिस्टम कम काम करता है, तो इसलिए आप अपने को हर हमेशा ढके रहें। आपने नहाया, आपको पूजा करना है तो नहाने के बाद पहले कपड़े पहनिए, उसके बाद पूजा करिए। तो ये छोटी छोटी चीजों पर ध्यान रखेंगे और अपने आप के बॉडी को मेंटेन करेंगे तो आपको जरूर इससे मुक्ति मिलेगी। अब रही बात इसके अलावे, पांचवा हो सकता है एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। जो टेम्परेचर अप एंड डाउन हुआ बहुत ज्यादा तो उसमें कई लोगों को एलर्जी होती है और उसमें हल्का हल्का सांस फूलता होता है जो आपको पता नहीं चलता है, लेकिन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को दिक्कत हो रही होती है और उसके चलते धक्का लगता रहता है लगातार। तो आप अपने डॉक्टर से मिले, वो आपका चेस्ट चेक करेंगे। स्टेथो से देखने के बाद ये पता चलता है और कुछ 1 हफ्ते की 2 हफ्ते की हो सकती है दवा देनी पड़े, एलर्जी की दवा खानी पड़े, तो उसके बाद आप ठीक महसूस करेंगे। तो यही ध्यान रखने की बात है अपने इम्यूनिटी पर, अलर्टनेस टू सराउंडिंग, विटामिन की कमी दूर करना और लेयरिंग अप योर बॉडी। और यदि आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं कोल्ड टेम्परेचर के प्रति तो आपको अपने डॉक्टर साहब से मिलने की जरूरत है। इन चीज़ों पर ध्यान रखेंगे तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, स्टे हेल्दी, स्टे फिट। थैंक यू।